हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। होप आप लोग बढ़िया होंगे। तो आइए फटाफट से अपने कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको बताते हैं कैसा है कीबोर्ड। ये हमने अमेज़ॉन से गेम खेलने के लिए मंगाया था। लगभग मुझे 899 रुपीज़ में पड़ा था। और इसको अनबॉक्स करके कवर से इसको निकालने की कोशिश करते हैं और आपको बताते हैं कैसा है। तो कवर से निकाला और देखिए कुछ ऐसा दिखता है। ये रेड गियर का है और इसका जो बॉडी है वो ठीक ही ठाक है। ऊपर का थोड़ा थोड़ा मेटल लग रहा है मुझे और बटन साइज भी ठीक ठाक है। थोड़ा सा बड़ा है लेकिन एडजस्ट हो जाएगा और दिखने में कुछ ऐसा लगता है। और इसका RGB लाइट भी है। तो आइए RGB लाइट टेस्ट करते हैं। तो ये रहा आपका RGB लाइट, जो आप एक बटन से चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, जो आपको अच्छा लगे। और ये रहा आपका फाइनल लुक, जो दिखने में ऐसा लगता है। और इसका एक्सपीरियंस मैं अगली वीडियो में बताता। तब तक आप अपना ख्याल रखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।